तो गाइस हम गए थे घूमने हिमाचल जिबी में। ये थोड़ी ऊपर के साइड पड़ता है, बहुत सुंदर जगह थी। तो यहाँ पे एक शॉपकीपर अंकल थे, ये इनकी यहाँ पे दुकान है और ये यहीं के रहने वाले हैं। तो इन्होंने हमें खिलाई यहाँ की बहुत फेमस डिश जिसका नाम है सिद्धू। हाँ जी जी, आपने सही सुना। ये वीट से बनती है एंड दिस वाज लाइक रियली गुड। मतलब हेल्दी भी होती है और मतलब फ्लेवर भी इसका अलग सा था। मतलब मैंने अपने यहाँ पे तो नहीं खाया था, तो ये मेरे फर्स्ट टाइम ट्राई किया था एंड इट वाज गुड। आई लाइक टू री ट्राई इट अगेन।